गाइस, क्या आपको पता है किसी भी फिल्म्स का या वीडियो गेम्स का साउंड इफेक्ट कैसे रेडी किया जाता है? देखिए, जब भी फिल्म में हॉट बीट का साउंड डाला जाता है तो कुछ ऐसे रेडी किया जाता है। अब वीडियो गेम्स में गन्स का साउंड कुछ इस तरीके से रेडी किया जाता है। और गाइस, कार का साउंड इफेक्ट कुछ इस तरीके से रेडी किया जाता है। देखिए हमारे पैर का साउंड कैसे रेडी किया जाता है जब भी हम भीगे जमीन पर चलते हैं तो। देखिए, जब भी किसी बड़े पंछी के पंखों का सीन होता है तो उसका साउंड इफेक्ट्स कैसे रेडी किया जाता है। लेकिन ये देखने से पहले इस वीडियो को लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए।